असम गुवाहाटी कसारी घाट। और ये हम लोगों का असम का डिज्नीलैंड वो मामा के वजह से हुआ है। और कसारी घाट का नीचे में है मछली मार्केट। एक कोना से देखने से दूसरा कोना देख नहीं पाओगे आप, इतना बड़ा है। और एक एक मछली तो कितना मतलब बड़ा बड़ा है। और देखिए अभी सुबह का 5 बजे का ये था, हम मॉर्निंग वॉक करने के लिए गए 5 बजे। तभी मतलब मछली बाज़ार में इतना सारा आदमी आया। और वो लोग कितने बजे से आया होगा तो पता नहीं, सुबह का ये है। और बहुत कोहराई था, मतलब आप लोगों को दिख ही रहा है। और नदी का ये भी नहीं आ रहा है, मतलब पानी का वो भी नहीं दिख रहा है, इतना